मेरे मन बसिया
अब रे चीर ना
नानक दास प्रभु आप पहरा विचार कर रहे सा लगातार 2 महीने के करीब हो गए ते आज मूल मंत्र दे आखरी लफज ते आ पहुंचे हैं। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव
निर्वैर अकाल मूरत अजूनी स्वयं सारे प्रभु दे मालिक दे उस एक ओंकार दे गुण ने बेसिक गुण खजाना है आराम दा भंडार है। हुण सवाल खड़ा होया है अज गुरप्रसाद इंदी लोड़ क्यों पई समझ लै भंडार है पर एक ख्याल करे हो भंडार घर विच हुंदा है ते घर दा कोई दरवाजा हुंदा है घर विच भंडार हुंदा है दरवाजे ते भंडार ना भी होवे पर दरवाजा भंडार नाल अटुट संबंध रखदा है क्योंकि भंडार विच पहुंचन लई दरवाजे दी लोड़ है। जिस भंडार दा जिस घर दा कोई दर ही नहीं पता नहीं क्यों गुरुद्वारा लफज भी प्रचलित होया है क्योंकि द्वारा का मतलब भी दरवाजा है दर है किंदा गुरु दा जे दर ना होवे ता घर दे कोई अर्थ नहीं कोई आदमी बिना दर तो ना घर विच प्रवेश कर सकता है ना अंदरों कुछ मिल सकता है दर दे नाल घर दे नाल दर दी लोड़ है। दर एक प्रवेश दा साधन है ते मैनू नजर आउंदा है राम के भंडार लई जड़ियां गल्लां दा जिक्र कीता ने मूल मंत्र विच उंदा दर भी जरूरी सी नहीं तो प्रवेश कौन करे ते ओ दरवाजा है गुरु अज जेड़ा गुरप्रसाद आख्या ने ना ये दरवाजा दस्या ने जे तू अपने मूल नू पछाणना है जेड़ा मूल मंत्र विच है ओ तो साड़ी बदकिस्मती है ना कि असी मूल नू पछाण नहीं सके कदी सोचियो एक ओंकार जिथों मूल मंत्र शुरू हुंदा है उंदा पहला लफज है अजे तो असीं उन्हूं भी नहीं पछाण सके जां पछाण नहीं सके जां असीं विश्वास नहीं उंदे ते बना सके जे असीं एक ओंकार नूं ही विश्वास विच लै लैंदे ਤਾਂ ਅਗਲੇ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਲਫਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਉਹ ਲਫਜ਼ ਨੇ ਹਮਰਾ ਠਾਕਰ ਸਭ ਤੇ ਉੱਚਾ ਉਹ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਲਫਜ਼ ਨੇ ਜਬ ਦੇਖੋ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣਾ ਸੁਆਮੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸੁਆਮੀ ਨੂੰ ਪਛਾਣ ਲਵਾਂ ਤਾਂ ਅਵਰੈ ਚੀਤ ਨਾ ਪਾਵੋ ਰੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਚਿੱਤ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਸਕਦਾ ਕਿਹੜਾ ਸਪਸ਼ਟ ਸੂਰਜ ਵੱਲ ਵੇਖ ਰਹੀਏ ਫਿਰ ਧਰਤੀ ਤੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦਾ ਭਾਵੇਂ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀਵੇ ਜਗਾ ਲਈਏ ਜਦੋਂ ਸੂਰਜ ਵੱਲ ਦੇਖ ਲਈਏ ਫਿਰ ਥੱਲੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦਾ ਅੱਖਾਂ
इस गल की शादी भरदिया ने कि तू सूरज वर वेख रहा हूँ उनके बराबर की रोशनी कोई हो तेन दसे इत भी हो जब देखो प्रभ अपना स्वामी तो अवरा चीत ना पाव रहेगा जो मैं अपने प्रभु नेख लिया जदों मैं उनके गुणा देख लिया जदों मैनू पता लग गया कि वह गुण निदान है तो मैं होर किसी का मंगता क्यों बना। जिस दिन सानू एक ओंकार से विश्वास बन गया ना उस दिन फिर 33 करोड़ देवतियों के नाल साडा संबंधिक नहीं रहना। हाँ 33 करोड़ देवतियों की ਆਉਂਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਇਸੇ ਗੱਲ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਅਜੇ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ। ਇੱਥੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੇ ਜੋ ਮੰਗੋ ਸੋ ਪਾਵੋ ਰੇ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਮੰਗਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ। ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੋ ਜਾਏ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਪਹਿਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੋ ਜਾਏ ਫਿਰ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਮਹਾਂਕਾਲ ਦਾ ਉਪਾਸ਼ਕ ਕਿਵੇਂ ਬਣੇਗਾ। ਕਿਸੇ ਦੁਰਗਾ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕਿਸੇ ਭਗਵਤੀ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰੇਗਾ। ਹੈਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੈਨੂੰ ਅਜੇ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਉਹਦੀ ਪਛਾਣ ਕਰਨ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਹੁਣ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਅੰਦਰ ਆਹ 3 ਲਾਈਨਾਂ ਬੜੀਆਂ ਵਿਚਾਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਏਕਮ ਏਕਮ ਕਾਰ ਨਿਰਾਲਾ ਇੱਥੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਏਕਮ ਕਾਰ ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਨਿਰਾਲਾ ਅਮਰ ਅਜੋਨੀ ਜਾਤ ਨਾ ਜਾਲਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਵਿੱਚ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਇਸ ਲਾਈਨ ਵਿੱਚ ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਨਿਰਾਲਾ ਅਮਰ ਅਜੋਨੀ ਜਾਤ ਨ ਜਾਲਾ ਅਗਮ ਅਗੋਚਰ ਰੂਪ ਨ ਰੱਖਿਆ ਅਮਰ ਅਗਮ ਅਗੋਚਰ ਰੂਪ ਨ ਰੱਖਿਆ ਖੋਜਤ ਖੋਜਤ ਘਟ ਘਟ ਦੇਖਿਆ ਖੋਜਤ ਖੋਜਤ ਘਟ ਘਟ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿਵੇਂ ਲੋ ਇੱਥੇ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਦੇਖਿਆ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਤਾਂ ਗੁਪਤ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਗੁਪਤ ਸੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆਖਿਆ ਜਲ ਥਲ ਮਹਿਲ ਗੁਪਤੋ ਵਰਤੇ ਗੁਪਤ ਜਲ ਥਲ ਮਹਿਲ ਗੁਪਤੋ ਵਰਤੇ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਦੇਖ ਨਿਹਾਰੀ ਜੀਓ ਕਾਸ਼ ਕਦੀ ਅਸੀਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਖੋਜਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ ਭੁਲੇਖਾ ਨਾ ਰਹੇ ਸਾਡੀ ਭਟਕ ਨਾ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਸਾਡਾ ਦਹਿਜ ਦਿਸ ਦਸਾ ਦਿਸ਼ਾ ਥਾਂ ਥਾਂ ਭਟਕਣਾ ਫਿਰਨਾ ਮਿਟ ਜਾਏ ਸਾਨੂੰ ਵਿਸਰਾਮ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਅਗਮ ਅਗੋਚਰ ਘਟ ਘਟ ਦੇਖਿਆ ਜਲ ਥਲ ਮਹਿਲ ਗੁਪਤੋ ਵਰਤੇ ਗੁਰ
ਸ਼ਬਦੀ ਦੇਖ ਨਿਹਾਰੀ ਜੀ ਮਰਤ ਪਿਆ ਆਕਾਸ਼ ਦਿਖਾਇਓ ਇੱਥੇ ਮਰਤ ਤੋਂ ਭਾਵ ਹੈ ਮ੍ਰਿਤ ਮੰਡਲ ਸੰਸਾਰ ਧਰਤੀ ਤੇ ਪਿਆਲ ਤੋਂ ਭਾਵ ਹੈ ਪਤਾਲ ਲੋਕ ਆਕਾਸ਼ ਤੋਂ ਭਾਵ ਹੈ ਗਗਨ ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਤਿੰਨਾਂ ਪਾਸੇ ਖੋਜ ਖੋਜ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਖੋਜਿਆ ਮਿਲਿਆ ਉਹਨੂੰ ਸਲੱਭਿਆ ਉਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਅੱਜ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਕਿਉਂ ਹੈ ਇਸ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦੇ ਅਖੀਰ ਤੇ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਲਿਖਣ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਸੀ ਮਰਤ ਪਿਆਲ ਆਕਾਸ਼ ਦਿਖਾਇਓ ਮਰਤ ਪਿਆਲ ਆਕਾਸ਼ ਦਿਖਾਇਓ ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਕਿਰਪਾ ਧਾਰੀ ਸਤਿਗੁਰ ਕਿਰਪਾ ਧਾਰੀ ਜੀਓ ਸੋ ਬ੍ਰਹਮ ਅਜੋਨੀ ਘਟ ਘਟ ਹੈ ਬਿਹੋਨੀ ਘਟ ਭੀਤਰ ਦੇਖ ਮੁਰਾਰੀ ਜੀਓ ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਕਿਰਪਾ ਧਾਰੀ ਜੀਓ ਕਹਿਲ ਕੇ ਖੋਜਤ ਖੋਜਤ ਘਟ ਘਟ ਦੇਖਿਆ ਗੁਪਤ ਕਿਉਂ ਵਰਤਦਾ ਹੈ ਜੇ ਗੁਪਤੋ ਨਾ ਵਰਤਦਾ ਤੇ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਾ ਪੈਂਦੀ ਇੱਕ ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ ਜੇ ਉਹ ਗੁਪਤੋ ਨਾ ਵਰਤਦਾ ਛੁਪ ਕੇ ਨਾ ਰਹਿੰਦਾ ਤਾਂ ਪ੍ਰਤੱਖ ਤਾਂ ਦਿਸਣ ਵਾਲੇ ਰੱਬ ਤਾਂ ਬੜੇ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਏ ਭਗਵਾਨ ਬੜੇ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਏ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਹੋਈ ਮੈਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਕੁਝ ਹੱਡ ਬੀਤੀਆਂ ਵੀ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਹੋਈ ਇੰਗਲੈਂਡ ਇੱਕ ਸਾਧੂ ਦੇ ਸੰਤ ਦੇ ਡੇਰੇ 'ਤੇ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ ਗਿਆ ਅਤੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਵੜਦੇ ਵੇਖਿਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਵਿਕ ਰਹੀਆਂ ਸਨ ਸਟਾਲ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ ਫੋਟੋ ਵੇਖ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਆ ਸਰਾਈਆਂ ਨਾਲ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਕਿਆਫਿਆਂ ਨਾਲ ਗੁਰੂਆਂ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਅਤੇ ਉਸ ਸੰਤ ਦੀਆਂ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਵੱਡਿਆਂ ਸੰਤਾਂ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਵੀ ਵਿਕ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਮੈਂ ਬੜਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਕੀਰਤਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਇਸ ਟੌਪਿਕ ਨੂੰ ਲਿਆ ਟੌਪਿਕ ਕਿ ਰੱਬ ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਅਕਾਲ ਹੈ ਅਗਮ ਅਗੋਚਰ ਹੈ ਸਦੀਆਂ ਬੀਤ ਗਈਆਂ ਨੇ ਯੁੱਗ ਬੀਤ ਗਏ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆਂ ਮੰਦਰਾਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਠਾਕਰ ਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲੱਭਿਆ ਉਹਨੂੰ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਢੂੰਡਿਆ ਦਿਸਿਆ ਨਹੀਂ ਬੜੇ ਸਿਆ ਰਾਤ ਵੀ ਦੁੱਖ ਤੁੱਕ ਆਈ ਸੀ ਕਿ ਜੋਗੀ ਜਤੇ ਜੋਗੀ ਜਤੇ ਬਹੁਤ ਉਹ ਵੀ ਹਾਰ ਗਏ ਜੋ ਕਿ ਯਤਨ ਕਰ ਸਭ ਹਾਰੇ ਗੁਣੀ ਰਹੇ ਗੁਣ ਗਾਈ ਉਹ ਵੀ ਹਾਰ ਗਏ ਨਹੀਂ ਲੱਭਿਆ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਅੱਜ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਪੁੱਛ ਲਈਏ ਵੀ ਤੂੰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਤੈਨੂੰ ਢੂੰਡਣ ਵਿੱਚ ਤੈਨੂੰ ਦੇਖਣ ਲਈ ਤਰਸ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾ ਤੂੰ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਹੈ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇਖ ਲੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਤਾ ਜੇ ਨਿਰੰਕਾਰ ਰੱਬ ਜਵਾਬ ਕੀ ਦੇਵੇਗਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਗੁਪਤ ਹਾਂ ਚੰਗਾ ਜਿਸ ਦਿਨ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਮੇਰੀ ਵੀ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚ ਕੇ ਇੱਥੇ $2 ਨੂੰ ਵੇਚੋਗੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਉਹਦੀ ਵੈਲਿਊ ਘੱਟ ਜਾਏਗੀ ਅੱਜ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਥੇ ਫੋਟੋਆਂ ਹੋਰ ਵੀ ਵਿਕਦੀਆਂ ਰੱਬ ਦੀ ਵੀ ਫੋਟੋ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਏਗੀ
उन्हें आखिया मैं इस वास्ते नहीं थोड़े सामने आता। सतगुरु ने भी बाणी बच्चे आखिया कह लगे रब ने जेड़े अपने गुणा का खजाना सी भी लुका के रखिया सामने नहीं रखिया ताकि सानू कुछ करन दा सुभा होवे सानू कोई लोड़ प्रतीत होवे। गुरप्रसाद की है मैं अज रुकना चाहना सानू पता लग जाए ये मूल मंत्र दे अखीर ते गुरप्रसाद क्यों लिखिया साडे जीवन नाल गुरप्रसाद का की संबंध है। मैं क्या एक ख्याल करे सतगुरु बाणी विच भी कहंदे ने कहंदे ने रब ने गुणा का खजाना भी लुका के रखिया राम नाम रतन कोठड़ी सब जवाब बाणी विचो आए राम नाम रतन कोठड़ी गढ़ मंदिर एक लुकानी है लुका कर गुप्तो वरते एक ख्याल करियो रोजाना जीवन विच जिंदे कोल कोई भी कीमती चीज होवे उसे नु लुका के रखिया जांदा है जिंदी कीमत वैल्यू कोई ना होवे उन्हें लुका के रखने की कहीं भी की लोड़ है लुका के हमेशा मनुख तिजोरियां विच अपनी दौलत नु रखता है अपने गहनियां नु ज्वेलरी नु रखता है जेड़ी चीज भी कीमती होवेगी उन्हों लुका के रखा जाएगा। रब दा नाम प्रभु दा नाम मूल मंत्र बड़ी वैल्यू रखता है बड़ी वैल्यू रखता है इसलिए यह भी लुका के रखे है सानू को असी जो लभना है अजे तक यो कारण है कि असी क्यों कारण नहीं समझ सकते क्योंकि गुरबाणी नहीं समझ रहे क्योंकि जे नू मिलना है लभना है पछाणना है तो सानू गुरप्रसाद की लोड़ है। गुरु ने बाणी में आख्या तो साढ़े को है रब ने अंदर साढ़े लुका के रखी है तो साढ़े को है उत्थे अंधेरा। गुरु ने बाणी अंदर हर गल का जवाब दिता है कहते ने बिन शब्द अंतर अंधेरा बिन शब्द अंतर अंधेरा ना वस्त लहे लो इसलिए वस्त नहीं लभ रहे असी इसलिए वस्तु नू पछाण नहीं रहे इसलिए असी एक ओंकार नू अजे तक नहीं पछाणे अंदर अंधेरा है अंधेरा है अज्ञानता दा पहला था ताला ही खोलना बड़ा औखा है इस दरवाजे का। सतगुरु ने बाड़ी अंदर बड़ी खूबसूरत आखी जिसका ग्रह तिन दिया ताला उन्हें लॉक किया हुआ कोई आसान नहीं गुरप्रसाद की शरण जाना पड़ेगा क्योंकि चाबी घर की कुंजी घर की उसकी जिंदे विच खजाना रखे है उनकी कुंजी गुरु कोल है। ये फैसला मेरा नहीं जे बिल्कुल नहीं मेरा गुरु कहते हैं जिसका ग्रह तिन दिया ताला कुंजी गुरसो पाई गुरु ने दिता है अनको पाव करे नहीं पावे बिना गुरु तो बिना श्री गुरु ग्रंथ साहिब दे बिना गुरबाणी तो जे असी आखिए असी रब नू धर्म नू नाम नू समझ लईए कुछ भी नहीं निष्फल है। अनको पाव करे नहीं पावे बिन सतगुर सरनाई हेलो इहदा नां जी गुरप्रसाद अनेक उपाव करे नहीं पावे बिन सतगुर सुनाई अंदर अनेरा ते ओ अनेरा जावे किवें
बिन शब्द अंतर अनेरा, ना वस्त लहे ना चूके फेरा। सतगुरु हाथ कुंजी होरत दर खुले नहीं, गुरबाणी आखरी कुंजी गुरु कोल है, ओंदे बिना हा कोई किसे दे हथों ओ दरवाजा खोल ही नहीं सकता। इसलिए गुरप्रसाद दी लोड़ सी, तां सानू एक गल ते पचाया पड़िया, जे मूल मंत्र नू समझ नहीं, जे मूल मंत्र मूल नू पछाण नहीं, ता तेरे लिए जरूरी है कि गुरप्रसाद ते आके टिक जा। बिन शब्द अंतर अनेरा, न वस्त लहे न चूके फेरा। सतगुर हाथ कुंजी होरत दर खुले नाही, गुर गुर पूरे भाग मेला बनिया, वड्डे भाग वाला होवेगा जे तेनू गुरु नाल प्यार पै जाए, वड्डे भाग वाला होवेगा जे तू गुरु नाल संबंध जोड़ ले। होर दर खुले ना, गुरु कहते गुरु कुंजी, गुरु कुंजी पाहु निवल, मन कोठा तन छत, नानक गुरबिन मन का ताक ना उगड़े। ताक दरवाजे नु कहते, नानक गुरबिन मन का ताक ना उगड़े। अवर न कुंजी हाथ, किसे दे हाथ और कुंजी नहीं, लो गुरप्रसाद दी लोड़ के हो, क्योंकि कुंजी किसे को है ही नहीं। ते हुण अपने वल झात मारिए कि गुरप्रसाद बिना जे असी मूल मंत्र नहीं समझ सके, ते गुरप्रसाद बिना सारा श्री गुरु ग्रंथ साहब किवें समझ लवांगे। लो आ दुखांत है, असीं मत्थे टेक रहे हां, अरदास भी कर रहे हां, रुमाले भी चढ़ा रहे हां, कड़ा प्रसादियां देगां भी लिया रहे, पर गुरप्रसाद तक नहीं पहुंच रहे। जिन्नी देर गुरप्रसाद नहीं समझते, उन्नी देर एक ओंकार की समझ नहीं आती। बोलो मूल मंत्र का विस्थार आप अज समाप्त करना है, अज गुरप्रसाद तक पहुंचे। पर एक चेतावनी है कि तू एक ओंकार जे पछाणना है, सतगुरु बाणी विच क्यों कहिंदे ने, मन तू जोत स्वरूप है, अपना मूल पछाण, अपने मूल नू पछाण। मूल मंत्र उथों ही आरंभ होता है, अपने मूल नू पछाण, क्योंकि अगे जाके कहते मूल पछाणने ता एक है जाने ता सह जाने, मूल पछाणने ता सह जाने, मरण जीवन की सोझी होई ता तू मालिक नू पछाण सकेगा। जे मूल मंत्र ही नहीं पछाणे तू मालिक नू कैसे पछाणेगा। सारा मालिक दा सारा स्वरूप मूल मंत्र विच है, निरंकार दा संपूर्ण रूप जेड़ा है वो बेसिक मूल मंत्र विच है। इसलिए लोग कहते हैं मूल मंत्र, सियाने कहते हैं मूल मंत्र की सारी व्याख्या श्री गुरु ग्रंथ साहिब विच है, ओनू पछाणना है। पर एक होर ख्याल करो, मैं जो सुभा है मूल जड़ नू कहते हैं, किसी बिरख की जड़ नू आपां मूल आखने हैं। ते सारा विस्थार जिहड़ा है, सारा लोक परलोक दीन दुनी जिन्ना विस्थार है, वह सारा उस बिरख का है। सतगुरु बाणी विच कहते हैं हर गल का जवाब बाणी विच, तू पेड़ शाख तेरी फूली, सारा कुछ तेरिया शाखा ने,
तू दरख्त है, तू पेड़ शाख तेरी फूली, तू सूखम हुआ स्थूली। क्यों सूखम क्यों कह दिता? क्योंकि जल थल मील गुप्तो वरते, मूल जड़ा होंदा है, जड़ जड़ी होंदी है तब धरती दे थले होंदी है ना, ऊपर तो शाखे होंदी है ना। जल थल मील गुप्तो वरते ओ थल तू सूखम। ये सारा स्थूल संसार जिन्ना कुछ भी दिसदा है, भावें मूल तो पैदा हुए हुए शाखा ने मुड़, शाखा नाल पत्ते ने, पत्तियां नाल फुल ने, फुलां नाल फल ने, देख सूक्ष्म होर चीज है वो है छां। ये सारिया चीजा जड़ियां ने आरंभ मूल करके हुई ने। जे जड़ी ना हुंदी, मूल ही ना हुंदा, लो मैं गुरप्रसाद ते पहुंचना चाहना इस गल नूं भी, इस थ्योरी नूं समझना। जे मूल ही ना हुंदा तां ना शाखा हुंदियां, ना पत्ते हुंदे, ना फुल हुंदे, ना फल हुंदे। ते जे पत्ते शाखा ना हुंदियां ते छां कित्थों हुंदी? ये सारा विस्तार जिहड़ा है मूल तो है ना। पर मूल नू पैदा करने वास्ते, मूल नू रूपमान करने वास्ते भी तो कोई चाहिदा है। लो हुण जरा मैं इस तू पिछे जाना चाहना, गुरप्रसाद तक पहुंचना चाहना। मूल कित्थों पैदा हुंदा? बीज तो। पहला बीज बीजते हो ता ही मूल बनता है। सच जाने हो, मूल रूपमाणी ना हुंदा जे बीज ना हुंदा। हुण गुरु कोल पुछो जी, जिस मूल नू मैं पछाणना चाहना उनका बीज केड़ा है, वह मेरे हिरदे विच किवें मूल बने? मेरे हिरदे विच किवें लगी कि मूल बन जाए? फिर उन्दे तो सारा विस्तार हो जाए। तू पेड़ शाख तेरी फूली, ओ मूल किवें हिरदे विच आवे? सब तो जरूरी चीज है समझने वाली, क्योंकि मूल तो पहला भी एक पासे से आदि रूप परमात्मा नूं आखने, ये भी गल ठीक है, दो रहा नहीं, वो आदि है, आद सच है। ते उन्दे तो पहला भी कोई होया तो फिर आद कोई होर होया ना। लो रुकना, गुरबाणी विच बहुत कुछ मिलता है, कई बार मैं तो सरशार हो जा, ते मिलता मेरा मालिक दिंदा है। एक ख्याल करियो, मूल सब कुछ पैदा कर सकता है, पर मूल लगदा किवें है? जिंदे कोल बीज है, जिंदे कोल बीज है, जिंदे कोल बीज नहीं वो कदे कोई मूल नहीं पैदा कर सकता। जिंदे कोल बीज ही कोई नहीं। ते हुण गुरु कोल पुछ लईए जी, बीज की? श्री गुरु ग्रंथ साहिब जवाब देंगे, कहन लगे बीज मंत्र सर्प को ज्ञान। इनू आप मूल मंत्र आख रहे हैं ना, जिंदी व्याख्या गरीब दो ढाई महीने पर चल रही है, अज गुरप्रसाद तक पहुंचे। ये मूल मंत्र है, ते है मूल तो पहला दा बीज मंत्र कह दिता, लफज कह दिते बीज मंत्र सर्प को ज्ञान,
जो वर्णम जपे को नाम, जो जो जपे इसकी गत हो। गल बड़ी सच्ची, गुरु मेरे अंदाजे नहीं दसदा हड बीतियां सच्चाई, क्योंकि बाणी सच्ची है ना, सच की बाणी नानका के, उथे कोई अंदाजे नहीं। कहिंदा मैं ज्ञान नू इसलिए आख्या क्योंकि नाम भी भगती भी धर्म भी पूजा पाठ भी सब कुछ ज्ञान भी होने कोलों नहीं हो सकता। लफज ने ज्ञान ही नहीं अज्ञान पूजा कर ले, बिना समझिया बिना ज्ञान दे असी लगातार पता नहीं किन्निया सदियां बीत गई ने मूल मंत्र पढ़दे। जिन्हें जपजी साहब पढ़िया उन्हें मूल मंत्र पढ़िया ही, मूल मंत्र पढ़ने ना, पर ज्ञान भी हिरो के पढ़ रहे हैं। उनका नतीजा यह है कि असं एक ओंकार नहीं समझ रहे, एक ओंकार समझ लेंगे तो साडे सामने 33 करोड़ देवता पैदा ही ना होंगे, वह तो एक ओंकार है। जे एक ओंकार समझ लेंगे असी महाकाल की उपासना ना करते, जे एक ओंकार समझ लेंगे असी किसी भगवती के मंगते ना बनते। ये सारा कुछ एक ओंकार ना समझने की निशानी है, ते ना समझी नूं की कहिंदे ने, जिथे समझ ना होवे उहनूं की कहिंदे ने अज्ञानता। ते गुरु ने कह दिता ज्ञान ही नहीं अज्ञान पूजा अंध वर्तावा। कौड़ी सच्चाई सानू मननी पएगी कि असी उस अंध वर्तावे दे पांधियां, अखां बंद करके तुर जाने, फलाने ने सानू आख्या असी करना, फलाने ने लिख दिता असी उवें करना, अंध वर्तावा। भाव दूजा, ते गुरु कहिंदे ने मैं तैनू यकीन दवाना कि सच बिन साखी मूलो ना बाकी, कदी भी सच्चाई दे दर तक नहीं पहुंच सकेगा जिन्नी देर सच नाल नहीं जुड़ेगा। ज्ञान ही नहीं अज्ञान, ज्ञान जड़ा है वह बीज मंत्र है। मूल नू समझन वास्ते भी ज्ञान चाहिए, जिमें कोई जड़ लाने लिए पहला बीज चाहिए। गुरबाणी ने किसे किन्ने खूबसूरत ढंग नाल साडे सामने रख दिता है, ज्ञान जड़ा वह बीज मंत्र है। कोई भी दरखत कोई भी पेड़ पैदा नहीं होना जे तेरे को ज्ञान नहीं, ते ज्ञान कितों मिलना लोग गुरप्रसाद ते पहुंचेंगे। गुरप्रसाद की क्यों लोड़ है, क्योंकि गुरु ने बाणी में कह दिता है गुर बिन विज्ञान धर्म बिन ध्यान, ज्ञान का बद्धा मन है, ज्ञान का बद्धा मन रहे, गुर बिन ज्ञान ना होए। होना नहीं ते ज्ञान बिना मूल नहीं लगना। लो इस वास्ते मूल मंत्र दे अखीर ते फैसला दे दिता ने आ गुरप्रसाद ते, आख्या ने अजूनी सहभंग फिर गुरप्रसाद। जिन्नी देर तू गुरप्रसाद की लोड़ नहीं प्रतीत करता तो अपने जीवन नू गुरप्रसाद नाल नहीं जुड़ता। श्री गुरु ग्रंथ साहब की रहमत उनकी अगुवाई नाल अपना सिर नहीं चुका के सामने रखता, उत्थे भेटा नहीं करता, निरे मथा टेकन नाल कुछ नहीं। अपराधी दूना नहीं मैं जो हंता मिर्गा है, शीश निवाए क्या थी है, शीश निवाए क्या थी है, जादे देख सुदे जाए।
ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਦਾ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਮਝੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਮੱਤ ਹੈ ਅਤੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮੱਤ ਤੇਰੇ ਸਮਰਪਣ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਮੱਤ ਬਦਲ ਦੇ, ਇਹ ਕੱਢ ਲੈ ਆਪਣੀ ਸਮਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਦੇ। ਬਾਬਾ ਕਬੀਰ ਨੇ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਕਹਿ ਕਬੀਰ ਬੁੱਧ ਹਰ ਲਈ ਮੇਰੀ ਬੁੱਧ ਬਦਲੀ ਸਿੱਧ ਪਾਈ। ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮੱਤ ਤੂੰ ਕੱਢ ਲੈ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਮੱਤ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੁਰਮੱਤ ਆਖਦੇ ਹਾਂ, ਹੇ ਗੁਰੂ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਮੱਤ ਸਾਡੇ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਦੇ। ਹੁਣ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਝਾਤ ਮਾਰੀਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਮੰਗਿਆ ਹੋਣਾ, ਕਦੀਏ ਵੀ ਮੰਗਿਆ ਲਓ ਆ ਦੁਕਾਨ। ਇਸ ਲਈ ਅੱਜ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਲਫਜ਼ ਵਿੱਚ ਲੈਣਾ ਹੈ ਕਿ ਭਰਿਓ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਮਿਲਾਪ ਹੈ, ਪਰ ਹੈ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਨਾਲ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵਸਿਆ, ਉਹ ਪੇੜ ਮੂਲ ਬਣ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਨਾਲ। ਇਸੇ ਲਈ ਅਖੀਰ 'ਤੇ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਲਿਖਿਆ। ਇਸੇ ਲਈ ਅੱਜ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਯਕੀਨ ਦਿਵਾਉਣ ਲਈ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਪ੍ਰਸਾਦ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਤਦ ਹੀ ਪਛਾਣਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜੇ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਬਣਨਾ ਹੈ। ਆਓ ਭਲਿਓ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਬਣਾਓ। ਇੱਥੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਮੰਗ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਦੁਹਰਾ ਦਿਆਂ, ਇੱਥੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਮੰਗ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਹੀ ਮੰਗ ਹੈ ਕਿ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ 'ਤੇ, ਕੇਵਲ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪੈਦਾ ਕਰੋ। ਇਸ ਅਗਵਾਈ, ਇਸ ਬੀਜ ਮੰਤਰ ਨਾਲ, ਇਸ ਗਿਆਨ ਨਾਲ, ਇਸ ਅਗਵਾਈ ਨਾਲ ਹੀ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦਾ ਮਾਲਕ ਮੂਲ ਅੰਦਰ ਟਿਕਣਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਕਰਾ ਲਈਏ, ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਰਖਾ ਲਈਏ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਬਾਣੀ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਨੂੰ ਜੀਵਨ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਗਿਆਨਹੀਨ ਅਗਿਆਨ ਪੂਜਾ ਰਹਿ ਜਾਣੀ। ਇਸ ਲਈ
अखां बंद करके जीवन का सफर न करिए। ये जीवन सफर सानू लंबा दिसदा है पर पता नहीं कित्थे आके पिड़ा आ जाना है। असीं बड़े लंबे अंदाजे लगा लैंदे हां पर जीवन का सफर पता नहीं किस पिड़ा ते मुक जाना है। इसलिए इस जीवन के सफर नूं सकारथ कर लईए इन्हां शब्दां नाल। खिमांदा जाचे कहां फतेह बुलाओ वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी। इस गल दी बीबी बारे कह के आपां दो ढाई महीनों में मूल मंत्र नूं गुरप्रसाद तक पछाण सके। जिहड़े इस तों अगे जांदे ने साडा किसी नाल विरोध कही दा भी विचार कर लो, नहीं तो गुरप्रसाद ते मूल मंत्र समाप्त है। सो फिर फतेह बुलाओ वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी।